हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हो अमेजिंग गैजेट्स। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ एक और अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर। और दोस्तों आज हम अनबॉक्स करने वाले EvoFox RGB लाइटिंग कीबोर्ड को, जो कि मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया है। और दोस्तों ये मुझे 900 में डिलीवरी चार्ज के साथ मिला है। अगर आप इसे बाय करना चाहते हो या इसके बारे में और भी डिटेल जानना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर चेकआउट कर लेना। और दोस्तों चलिए हम इसे फटाफट से अनबॉक्स करते हैं। तो दोस्तों इसकी पैकिंग तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल टाइप की दे रखी है इन लोगों ने। और हम बात कर लेते हैं इसके थोड़े बहुत फंक्शंस के बारे में जो इन्होंने बता रखे। तो दोस्तों इसमें आपको 87 की देखने को मिलेगी और इन्होंने विंडोज़ लॉक की के बारे में भी बता रखा है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को बैकलाइट की देखने को मिलेगी, जिसमें आपको ब्रीथिंग इफेक्ट भी देखने को मिलेगा और 10 मिलियन की स्टॉक्स भी देखने को मिलेगा। और इन्होंने ये भी बता रखा है कि 9 एंटी घोस्टिंग कीज़ भी आपको दे रखा है। इन लोगों ने ये वाला फंक्शन भी मतलब अच्छा दे रखा है। और इन्होंने मतलब पूरे बॉक्स पर ये भी बता रखा है कि ये गेमिंग कीबोर्ड है, मतलब खास तौर पर ये गेमर्स के लिए यूज़फुल रहेगा। और दोस्तों हम बात करें इसके थोड़े बहुत और फंक्शंस की, तो इन्होंने पीछे बहुत सारे फंक्शंस बता रखे। तो दोस्तों इसमें आपको लेज़र एंगेज कैरेक्टर्स भी देखने को मिलेगा और विंडोज़ लॉक की तो आपने देख ही लिया है। इसके बाद हम लोगों को इन्होंने ब्राइटनेस इफेक्ट के बारे में बता रखा है, मतलब लाइटिंग के बारे में बता रखा है। इसके बाद आप इन्होंने विंडोज़ के बारे में बता रखा है। इसके बाद मैं बात करूँ इसकी प्राइसिंग की, तो ये इसकी MRP प्राइस है 1299, जो कि मतलब मुझे तो कम में, काफ़ी ज़्यादा कम में पड़ा और ये ब्लैक कलर में। इसके बाद दोस्तों इन्होंने 1 ईयर हैज़ल कीज़ वारंटी बता रखा है, हैज़ल फ्री वारंटी के बारे में बता रखा है। इसके बाद इन्होंने लेटेस्ट केयर फॉर आवर प्लांट, मतलब इन्होंने ऐसे नॉर्मली दर्शा रखा है कि प्लांट के बारे में बता रखा है। मतलब खास तौर पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे तो ये बॉक्स। चलिए आप देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हो, इन्होंने यहाँ पर 2 स्टिकर दे रखे, एक रेड कलर का है, एक ब्लैक कलर का है। दोनों पे EvoFox लिखा हुआ है। मतलब हाँ ठीक ठाक है, स्टिकर वगैरह ज़्यादा काम का नहीं है। और इन्होंने रिव्यूज़ वगैरह के लिए इन्होंने अपना व्हाट्सअप नंबर वगैरह दे रखा है, ईमेल वगैरह दे रखा है और 3 मंथ एक्स्ट्रा वारंटी, मतलब ज़्यादा कुछ काम का नहीं है। तो चलिए अब फटाफट से हम अपने कीबोर्ड को अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं अपने कीबोर्ड का फर्स्ट लुक। तो दोस्तों दिखने में तो ये भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल टाइप का है। तो चलिए अब मैं फटाफट से इसे अपने लैपटॉप में कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर दिया है और सारी लाइटिंग्स ऑन हो गई है। और इसकी लाइटिंग्स बहुत काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रही है, मतलब दिखने में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है। मतलब ये कीबोर्ड खास तौर पे गेमर्स के लिए बना हुआ है और गेमर्स इसे यूज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहाँ से जाकर इसे परचेज़ कर सकते हो। और आप इसकी लाइटिंग्स वगैरह को चेंज भी कर सकते हो, इसके इफेक्ट वगैरह को चेंज कर सकते हो। इसमें कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे आपको। और दोस्तों आप मतलब ये कीबोर्ड जो है खास तौर पे गेमर्स के लिए, तो गेमर्स खास तौर पे आप इसे गेमिंग के लिए परचेज़ कर सकते हो। मतलब आप एक गेमर और गेमिंग करना चाहते हो तो ये कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। और दोस्तों मतलब आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना अमेजिंग गैजेट्स चैनल को, जिससे कि आप हमारी छोटी सी गैजेट की दुनिया के मेंबर बन जाओगे। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।